Ladies and gentlemen, welcome to Honda Boschel Presents Arunachal's Got Talent Season 5 under the aegis of Arunachal's Got Talent Charitable Foundation, annually supported by Department of Youth Affairs, Government of Arunachal Pradesh, co-sponsored by Natural Divine Green Gold Integrated Farm. Devyo Sajjano, aap sabhi ka hardik swagat hai Arunachal's Got Talent Season 5 ke quarterfinals mein. Isse pehle ki hum show ki shuruaat kare, I'd like to tell you guys ki is event ko successful banane ke liye bahut logo ka haath hota hai. Aur inme se ek bahut hi important part hai hamare media partners. Hamare AGT Season 5 ke media partners hai The Space, CDCN Capital News, Voice Now, W Square News. Hamare telecast aur broadcast partner hai Arun Prabha, DDK. Hamare official event management partner hai AGT Production House. Hamare official creative partner hai Square Creative Media. Hamare official printing and advertising partner hai Urban Graphics. Hamare official studio partners hai K4K Studio. Hamare official sound partners hai Max Entertainment. Hamare official radio partner hai Arun FM 103.1. Hamare official costume and designing partners hai Gonas Brand. Official makeup partner hai Dado Panas. Aur finally, hamare official entertainment partner hai JTJ Enterprises. Ladies and gentlemen, isi ke saath waqt ho chala hai hamare show ke shuruaat karne ka. This is Honda Boschel Presents Arunachal's Got Talent Season 5. अब वक्त हो चला है हमारे आज के पहले पार्टिसिपेंट्स को बुलाने का और उनका परफॉर्मेंस पिछले कई एपिसोड से बेहतर होता जा रहा है. Ladies and gentlemen, it's time to welcome the boy from Lower Subansiri. Please welcome with a big round of applause, Tesi Sangma. मेरा जीवन कुछ पता का पानी जैसा हवा लगले उड़ जाबो. असली का वो बचपन ही ठीक था, बड़ा होते होते जीवन तो कुछ पत्ता का पानी हो गया. Wonderful dance, brother. आइए सुनते हैं judges आपके बारे में क्या कहते हैं. Judges, मैं ईमानदारी से कहूं तो आज आप मुझे इम्प्रेस नहीं कर पाए. दो महीने में आपसे हम बहुत हाई एक्सपेक्टेशन रखते हैं क्योंकि आप बहुत शानदार टैलेंट हो. जो कॉस्ट्यूम आपने पहना है उसको लेकर के मेरा कंप्लेंट ये है, लकंग लड़के कभी नहीं बांधते, लुरुम बांधा जाता है. वो गलत आप पहने हो क्योंकि ये नेशनल टेलीविज़न में जाएगा और आप ट्रेडिशनल अटायर को गलत पोर्ट्रे करोगे. ये बहुत अच्छा मौका होता है कि हम नेशनल लेवल पर अपने ट्रेडिशनल अटायर को उस तरीके से पहने. और आप इतने बड़े मंच पर हो और एक ओरिजिनल नारा एज अरेंज नहीं कर पाए,
इस बात का मुझे बहुत ज़्यादा खेद हो रहा है. मैं इम्प्रेस नहीं हूँ, मेरा राय ये है. फिर भी आप बहुत टैलेंटेड हैं, मैं विश करता हूँ कि आप अगले राउंड तक जाएं, लेकिन आज का परफॉर्मेंस आप मुझे इम्प्रेस नहीं कर पाए. फ्रॉम द वेरी फर्स्ट स्टेप यू डिड, क्योंकि ड्रेस के बारे में मुझे पता नहीं था, लेकिन एज अ हॉल परफॉर्मेंस में देख रहा था तो मुझे बहुत मज़ा आया. और जो बचपना था आपके डांस में, जो फुर्ती था, जो चंचलता था, वो बहुत अच्छा लगा मुझे. आई मीन आपका डांस देख के, ये गाना जो ओरिजिनल गाना है उसके लिए एक लाइक इंटरेस्ट जग गया सुनने के लिए. ये किसका गाना है, इसको दोबारा सुनने मन हो रहा है जस्ट बिकॉज ऑफ योर डांस. तो ये चीज़ मुझे बहुत अच्छा लगा. ऑल द वेरी बेस्ट. थैंक यू सर. थैंक यू जजेस. तेशी, आपको मिक्स कमेंट्स मिले, लेकिन जो भी जजेस ने कहा उसे ध्यान दीजिएगा और उसे अपने आप अपने नेक्स्ट एक्ट में बेहतर करके दिखाइएगा. वी विश यू ऑल द बेस्ट. थैंक यू तेशी. लेडीज एंड जेंटलमैन, तेशी के इस वंडरफुल स्टार्ट के बाद आइए बढ़ते हैं हमारे अगले परफॉर्मर की ओर, जो कि है पापुम पारी से. एंड द नेक्स्ट परफॉर्मर इज गोइंग टू प्रेजेंट अ वेरी वंडरफुल डांस फॉर यू गाइज. प्लीज वेलकम ताओ सिमोन. Like blah blah blah, y'all should know me well enough. Better hear my mom. Like blah blah blah, better hear. Better hear. Better hear. Better hear my mom. Check out, I'm blonde, I'm skinny, I'm rich, I am so fab. Abusada, abusada, mente. Abusada, bum, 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 bum. After that wonderful performance, may we head to the judges for the comments. Hello, Simon. Hello, sir. Pura aag laga diya aapne aaj stage mein. Thank you so much, sir. और स्पेशली आपका जो पीछे बैकग्राउंड में जो वीडियोस चल रहा था वो आपका एक्ट का साथ में बहुत ही मैच कर रहा था, वो बहुत ही अच्छा लगा. और आपका कॉस्ट्यूम्स एक नंबर. थैंक यू सो मच सर. थैंक यू. और हैट्स ऑफ आपको, इतना हील पहन के आप ऐसा ऐसा मूव्स किया, मानना पड़ेगा. तो आज का परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छा लगा. थैंक यू सर. हेलो साइमन. हेलो मैम. You're looking gorgeous. Thank you so much. सबसे पहले आपसे पूछना चाहूँगी कि हर बार आप जब भी स्टेज पर आते हो, you wear amazing, beautiful and colorful costumes. तो we'd like to know कि क्या ये आपने खुद डिज़ाइन किया? हाँ, मैंने खुद डिज़ाइन किया और साथ में मेरे कज़िन दीदी है, उसने भी साथ में हेल्प किया. आपकी कज़िन दीदी यहाँ है? हाँ. चलो, इतनी खूबसूरत यू नो कॉस्ट्यूम से एक बार उनका चेहरा भी देखना बनता है. तो साइमन का दीदी, आप जहाँ भी हो, बहुत खूबसूरत है आपके कपड़े. थैंक यू सो मच साइमन को ऐसे यू नो अगर हमें भी ऐसा कोई डिज़ाइनर मिल जाता तो बहुत अच्छा होता. तो साइमन,
It is such, you know, pleasure to watch you perform every time. आप जब भी स्टेज पर आते हो, I always have a smile on my face. I am pretty sure कि जब भी आप आओगे स्टेज पर, आप कुछ धमाका ही करोगे. Thank you so much, ma'am. You are so beautiful. You are graceful. You are amazing, Simon. Thank you, ma'am. Thank you so much. All the best. तो साइमन आपका डांस वंडरफुल था, यू लुक ब्यूटीफुल और much. आपको बहुत अच्छे कमेंट्स मिले हैं. वी विश यू ऑल द बेस्ट साइमन. थैंक यू. जोरदार तालियां हो जाए साइमन के लिए. थैंक यू. थैंक यू. तो दोस्तों लेते एक छोटा सा ब्रेक और आप देख रहे हैं होंडा बॉश स्टिल प्रेजेंट्स अरुणाचल गॉट टैलेंट सीजन 5 और आपको मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद. होंडा बॉश स्टिल प्रेजेंट्स अरुणाचल गॉट टैलेंट सीजन 5 में आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है. अंडर द एजिस ऑफ अरुणाचल गॉट टैलेंट चैरिटेबल फाउंडेशन एंड एनुअली सपोर्टेड बाय डिपार्टमेंट ऑफ यूथ अफेयर्स गवर्नमेंट ऑफ अरुणाचल प्रदेश. दिस इवेंट हैज बीन को-स्पॉन्सर्ड बाय नेचुरल डिवाइन ग्रीन गोल्ड इंटीग्रेटेड फार्म. आपने जैसे कि देखा हमारे पहले दो परफॉर्मर्स ने बहुत ही कमाल का परफॉर्मेंस दिया, लेकिन अब बारी है हमारे कुछ खास मेहमानों को स्टेज में बुलाने की. आज के इस इवेंट में हमारे बीच कुछ खास मेहमान हैं. इनफैक्ट दे आर द सेकंड एंड फोर्थ सेमेस्टर स्टूडेंट्स फ्रॉम मास्टर्स ऑफ परफॉर्मिंग आर्ट्स एंड म्यूजिक ऑफ राजीव गांधी यूनिवर्सिटी आर जी यू दोईमुख विच हैव बीन लेड बाय अरुण ग्यादी एंड ताकुवेरू पुम्बू. हम बुलाना चाहेंगे हमारे इन सारे स्टूडेंट्स को ऑन स्टेज. हम एक वोकल फॉर लोकल इस कार्यक्रम के अंतर्गत हमारे अपने प्रदेश के इन स्टूडेंट्स को फेलिसिटेट करना चाहेंगे. बट बिफोर दैट मे आई कॉल मिस्टर ताबोम माइंग टू प्लीज जॉइन मी ऑन स्टेज. एक बार जोरदार तालियां हो जाए इन स्टूडेंट्स के लिए. तो पहले जो हमारे जो यहाँ के जो स्टूडेंट जो फाइन आर्ट्स एंड म्यूजिक का जो स्टूडेंट्स लोग जो आया है उसको प्रतिस्थित करने से पहले मैं आप सबको बता दूँ कि अरुणाचल गोट टैलेंट हर समय हम लोग लोकल फॉर वोकल को, जैसे हमारे जो एंकर साहब ने कहा, तो हम लोग हर साल कुछ नया ट्राई करते हैं. जो अपना यहाँ का वोकल को हम लोग हर साल एक उसको प्रमोट करने की कोशिश करता है. तो उसी मुद्दा पे हम लोग अभी जो आरजी को जो हमारे जो स्टूडेंट्स हैं जो फाइन आर्ट्स एंड म्यूजिक में जो पढ़ रहे हैं उसको हमने यहाँ बुलाया उसको फेलिसिटेट करने के लिए. और वैसे अपना जो फाइन आर्ट स्टूडेंट्स आप सबसे भी हम एक दिल से एक आप सबको थैंक्स बोलता है कि आप सब यहाँ आके अपना जो एक बिजी टाइम को निकाल के हमारे यहाँ आके जो विटनेस करने आया. और उससे सबसे पहले आप सबको भी लास्ट आप सबको भी थैंक यू यहाँ आने के लिए. थैंक यू वेरी मच. और आप जो फाइन आर्ट्स स्टूडेंट जो आरजू का है वो सब रिक्वेस्ट है कि आप यहाँ स्टेज पे आ जाइए. लेकिन अब बारी है हमारे अगले कंटेस्टेंट को देखने का. जी हाँ, देखने क्या, आप इनको सुनेंगे बहुत अच्छी तरह, क्योंकि एक ऐसे आर्ट को ये प्रेजेंट करते हैं जो हिप हॉप का एक अभिन्न अंग है. इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ हिप हॉप. लेडीज एंड जेंटलमैन, आई एम टॉकिंग अबाउट बीट बॉक्सिंग. प्लीज वेलकम द यंग बीट्स. Lo alo so lo do alo so dilapingu ka ane pata si popiniti mi timatali la sarmi honi mi hulul
अरे क्या हो गया दोस्त? हाँ दोस्त, क्या बोलेगा ना दोस्त, तेरे पास गर्लफ्रेंड नहीं गया? हाँ पर क्यों? हम लोग को तो बोनती भी नहीं पाते दोस्त, लड़की कैसे इम्प्रेस करते बताओ ना। तुम एक काम कर सकते हैं, के फॉर केको का गाना गा के देखो, शायद बोनती पा जाए। लेट्स ट्राई। योक्सा होल इट ऑन माय हैंड, योक्सा ब्लड इज ऑन माय वेन, make your way for my trouble brothers, got a real yoksa killers on my, when I think about the yoksa I think about my ancestor, starting neck bridges for the painkiller, who would the two introduction a la here's the last time we blessed, lead the head they were head bigger, never mind don't be say I'm different chairs, when I'm not angry would be an ass kicker though, gotcha I was kidding a la, where you going I'm just being me, honestly practical practical practice technical techniques, go with the flow with my beat really catchy a la. Ladies and gentlemen, give it up for the young beats. Let's start with the judges' comments. Guru Kim. हमेशा हर बार आप कुछ नया नया लेके आते हैं अपना एक्ट में, जो कि सीधा यहाँ लगता है दिल दिमाग दोनों में पूरा असर कर देता है। और इस साइड वाला, आज पता चला कि आप एक अच्छा बीट बॉक्सर होने के साथ साथ एक अच्छा रैपर भी है। थैंक यू सर। तो बाकी जजेस का पता नहीं, बट मेरे लिए ऐसे कि आप दोनों को आप फाइनल में देखना चाहते हैं। थैंक यू सो मच सर। तो आज का जो एक्ट है वो एक नंबर, बहुत ही बढ़िया। थैंक यू सो मच सर। के फोर केको खुश हुआ। यही बोलेगा, लाइक एकदम क्या बोलेगा, आप कुछ पता से लेके योक्सा तक पूरा कवर कर दिया। और जो ट्रेडिशनल सॉन्ग आपने जो सिलेक्शन किया शुरुआत में, एक लाइक बहुत ही ज़्यादा धांसू लगा। आई मीन पहले का परफॉर्मेंस तो देखा ही है, बहुत टॉप नॉच था, और आज का भी कम नहीं था, बहुत मज़ा आया सच में। आपका जो टैलेंट है ना, जो आप बर्ड का जो आवाज़ निकाल रहा था फ्लैपिंग का, और जंगल का जो आप एम्बियंस क्रिएट किया, वाह बहुत बहुत अच्छा लगा। ऑल द वेरी बेस्ट। थैंक यू सो मच। तो यंग बीट्स, बहुत अच्छे कमेंट्स मिले आपको, एंड आई थिंक यू हैव डन ग्रेट। वी विश यू ऑल द बेस्ट, गुड लक। ए बिगर राउंड ऑफ अप्लॉज फॉर यंग बीट्स। तो बीट बॉक्सर्स के बाद अब चलते हैं हमारे हिप हॉप के अगले पहलू पर, बात करते हैं रैपर्स की। हमारा जो अगला परफॉर्मर है वो एक रैपर है, और रैपिंग के बारे में सबसे अजीब और सबसे ब्यूटीफुल बात भी यही है कि वो लोग अपने रियल लाइफ स्टोरीज को वहाँ पर डालते हैं, और बहुत सारे मैसेजेस, अमेजिंग मैसेजेस हमें रैप सॉन्ग से मिलते हैं। हमारा जो अगला परफॉर्मर है वो कोशिश कर रहा है कि अपने खुद के डायलेक्ट में वो एक रैप सॉन्ग बनाकर आप सभी के सामने पेश करने की कोशिश कर रहा है। लेडीज एंड जेंटलमैन, प्लीज गिव अ बिग राउंड ऑफ अप्लॉज फॉर रिपुल्सो तिंदिया। गुड इवनिंग पीपल, जस्ट फील द वाइब। Churumara get ka kam to nyadongi shan song la je kam to churumara churumala get ka kam to karikara nyaw hat pyung to churumara churumala get ka kam to nyadongi shan song la je kam to churumara churumala get ka
amuga maga wahi kamaga anke mujamate yama banyo laga kare kara kheya gotawa ayam baga party katangli bohanu mohana ga dubugala shali bowe kuro kara gali bowe tawe nyo hanali bowe hey tahi mo bena bo buna bo suna bo mabala ga shali bowe hey Juru mara jure malanget ma kamto Jado ngishan song laje kamto Juru mara jure malanget ma kamto Gari gara nyau haje pyungto Juru mara jure malanget ma kamto Jado ngishan song laje kamto Juru mara jure malai Nitka Juru mara jure malai Juru mara jure malai Nyala malang tau soro matin tau shay nga achung tau ngit nga wakyam to nyo malak mai ki palak mai Wan so tum na ka nyo hati tung to walya bokalyana tama ang hanana awa awa chaya gukoya bonana tanzai ningta she anbi new prayum i dona churu mara chere malanget na kamto yado nge shan song laj kamto churu mara chere malanget na kamto gar gara nyo hat pyung to churu mara chere malanget na kamto yado nge shan song laj kamto churu mara chere malai itna Juru mara jure malai Juru mara jure malai Thank you so much. Ripple, so amazing performance. Chaliye sunte hain judges ko aapka performance kaisa laga. Madam, we'll start with you. Hello, Ripple, sir. Hello, ma'am. How are you doing? Sab sahi. Sab sahi, na? रिपुल सो अगर आपको याद हो तो पिछली बार या पिछली बार एक राउंड में मैंने आपको कहा था कि इफ आई एम लुकिंग फॉर अ रैपर इट विल बी यू इफ यू रिमेंबर आई थिंक रिपुल सो यू आर सो कूल यू नो एक परफॉर्मर में कौन सी बातें होनी चाहिए अपना एक स्वैग होना चाहिए अपना एक चार्म होना चाहिए अपना एक पर्सनालिटी होना चाहिए टैलेंट होना चाहिए ताकि आप अपने ऑडियंस को अपनी ओर यू नो खींच सके And you know, Rupul so, aap mein wo sabhi baatein hain. Thank you so much, ma'am. I really like you, Rupul so. I think today's performance was really soulful for me. Aapne apna dusra roop dikhaya aaj. Aapka vocals bahut acha hai, Rupul so. It's you know, aapke liye plus point ho jata hai. So all the best, Rupul so. I'd like to see your head. Thank you, ma'am. Thank you so much. Rupul so. Yes, sir. Aapke jo gaane hain. मिशमी बोली हमें बिल्कुल समझ में नहीं आती लेकिन आपकी रैपिंग में हम सिंक हो रहे थे बहुत अच्छा फील हो रहा था आपने जो ख़तरा उठाया है मैं उसको दांत देता हूं बधाई देना चाहूंगा आप चाहते तो आप कोई भी हिंदी आप रिपीट कर सकते थे आप इंग्लिश में जा सकते थे लेकिन अपनी बोली में इतनी यकीन करना ये बहुत बहुत खुशी की बात है मुझे बहुत अच्छा लगा उसके लिए बहुत बहुत बधाई थैंक यू सो मच सर थैंक यू रिपुल सो मैं ये जानना चाहूँगा कि इस गीत का जो जिस्ट है जो सेंट्रल जो लाइन है थीम हाँ जिस्ट नहीं थीम है हम हिंदी में एक बार सुनना चाहेंगे वो क्या कहता है ये गीत सर ये बेसिकली एक यूज़ के ऊपर है एक्सीडेंट केसेस के ऊपर है जो कि बहुत सारा लोग ट्रैफिक में एकदम एक्सीडेंट होते जा रहे हैं यहाँ पर अरुणाचल हो या कहीं भी तो हम वही अपना मदर टंग से वही हम एक्सप्रेस करना चाह रहे हैं कि जो भी मेरे केयरफुल रहे वो चीज़ के आप हमें यहाँ पे हिंदी में रैपिंग करने वाले बहुत मिल जाएंगे इंग्लिश में पूरी दुनिया गाती है मैं ये कहना चाहूँगा कि आप अपनी मिशमी जो मदर टंग है इसमें धार पैदा कीजिए उसमें आप आपको हम वैसे ही कनेक्ट कर पाते हैं थैंक यू सो मच थैंक यू सर थैंक यू सो मच तो रिपुल सो कमाल का थीम कमाल की सॉन्ग और वंडरफुल परफॉर्मेंस वी विश यू ऑल द बेस्ट ब्रदर थैंक यू सर थैंक यू
तो दिव्य सजन अब वक्त हो चला है अरुणाचल गॉट टैलेंट सीजन 5 में लेने का एक छोटा सा कमर्शियल ब्रेक. आपको मिलते हैं ब्रेक के बाद. Ladies and gentlemen, Honda Bosch still presents Arunachal's Got Talent Season 5. में एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत है. ये कार्यक्रम आप तक पहुंच रहा है under the aegis of Arunachal's Got Talent Charitable Foundation, which is annually supported by Department of Youth Affairs, Government of Arunachal Pradesh. This event has been co-sponsored by Natural Divine Green Gold Integrated Farm. चलिए अब बढ़ते हैं हमारे अगले आर्टिस्ट की ओर, हमारे अगले परफॉर्मर की ओर. Ladies and gentlemen, presenting a beautiful gala number for you guys. This is Danish Shrestha. Upper pomer ka kinjana no ke men likho men jila ke ribi robo dhore mena no ke men likho men jila ke no ke ajen no men paadu amra no ke ajen no men paadu amra मैंने तो धीरे से नींदों के धागे से बांधा है ख्वाबों को तेरे मैं ना जहां चाहूं ना आसमां चाहूं आजा हिस्से में तू मेरे तू ढंग चाहतों का मैं जैसे कोई नादानी तू ढंग चाहतों का मैं जैसे कोई नादानी मुझे खुद से जोड़ ले तो मेरे यार बात बन जानी रंग शरबतों का तू मीठे घाट का पानी मैं रंग शरबतों का तू मीठे घाट का पानी सजरा सवेरा मेरा तन बरसे गजरा अंधेरा तेरी जलती लो गजरा सवेरा मेरा तन बरसे गजरा अंधेरा तेरी जलती लो कतरा मिला जो तेरे दरबर से मौला मौला कुन फाया कुन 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 फाया कुन फाया कुन फाया सड़क लाहू लली उलजी दैनिश दैनिश दैनिश. आज का जो परफॉर्मेंस है वो दिल छू लिया. अभी तक आपने जितना भी परफॉर्म किया ये स्टेज में हमेशा आपको लेके थोड़ा सा 50-50 रहता था, बट आज का जो परफॉर्मेंस है वो यहाँ टच किया. फाइनली आप खुल गया. आज का परफॉर्मेंस से पता चल रहा है कि आप जो खुल गया अभी स्टेज में, आप थोड़ा सा कंफर्टेबल हो गया, सब कुछ बहुत ही बढ़िया गया. अभी तक का ये आपका सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस है. थैंक यू सो मच सर. और हम लोग यहाँ प्रे कर रहा था कि अभी हम लोग का पार्टिसिपेंट में एक ही सिंगर बाकी रह गया, तो हम लोग प्रे कर रहा था कि प्लीज़ वो आज अच्छा परफॉर्म करो ताकि उसको हम लोग आगे ले जा सके. तो आज का जो ये परफॉर्मेंस है इससे बाकी जजेस का पता नहीं, मेरे लिए तो ऐसे कि आप श्योर आगे जा रहे हो नेक्स्ट राउंड में मेरे लिए. थैंक यू सो मच सर. और आखिर में छोटा सा करेक्शन करना चाहूँगा. जब आप अपर पोमर गा रहे थे तो वो मोक होता है मोक, ठीक है, आप मोके गा रहा था बार बार. बाकी इतना अच्छा परफॉर्म किया कि छोटा मोटा गलती माफ़. चलो बहुत ही बढ़िया. थैंक यू सर.
हर बार आपको यही कहा है हमने कि आपका जो टोनर क्वालिटी है बहुत अच्छा है. इनफैक्ट आपका जो वॉइस है वो ट्रेंडिंग है, अभी के समय में बहुत ट्रेंड में है. पर आपको अपना गायकी को इम्प्रूव करना पड़ेगा. मेरे लिए ऐसा होता है कि अगर आप कुछ गा रहे हो, आपको अगर नोट लगना है तो लगने ही है. तो मेरे लिए ऐसा होता है. तो क्योंकि ये कंपटीशन है, तो मैंने आपको पिछली बार भी कहा, तो पहली बात ये. एंड दूसरी बात ये कि आपने ट्रांजिशन लिया, यू नो, पहले आप लोकल से, फिर आप रोमांटिक पर गए, फिर आप सूफी पर गए. पर आई वॉज लुकिंग फॉर इट कि आप कुछ, यू नो, आप शुरू से लेकर एंडिंग तक आप वैसे ही गा रहे थे जैसे आप शुरू से गा रहे थे, जबकि आपको हर एक गाना में, यू नो, आपका जो गाने का, यू नो, वॉइस को फेंकने का जो तरीका होता है, एंड देन जो गायकी का तरीका होता है गाने का, तो उनको आप हल्का से बदलना पड़ता है. क्योंकि लास्ट में जो था वो सूफियाना अंदाज का गीत था, नहीं दानिश? तो इसीलिए ये सब हल्का हल्का चीज़ में आपको ध्यान देना है. ठीक है, तो आता है अब आपका अच्छे पार्ट में. अच्छे पार्ट ये है दानिश कि आज आपने अपने ग्लास स्लीपर से हट करके, आपने कंफर्ट जोन से आप ऑडियंस के साथ इंटरेक्ट करने की कोशिश की. मुझे बहुत अच्छा लगा दानिश. आई वॉज सो हैप्पी फॉर यू. एंड दूसरी बात ये है कि आज मुझे आपका गायकी में एक ब्रीदिंग टेक्निक है. ब्रीदिंग एक तकनीक होता है, ताकि आप जब, यू नो, एक सांस पर आप गाते हैं तो उसे एक टेक्निक से हम छोड़ते हैं. तो मुझे लगा कि आपका ये टेक्निक ऑलरेडी है. तो आपका ब्रीदिंग टेक्निक बहुत अच्छा है दानिश. एंड विद दैट यू हैव अमेजिंग वोकल्स दानिश. ऑल द बेस्ट. आई वुड लव टू सी यू गो अहेड. थैंक यू मैम. थैंक यू मैडम. पादू जी. हाय दानिश. तो जिस तरह आपको सर ने कहा कि आपका प्रोनाउंसिएशन में थोड़ा सा प्रॉब्लम था, बट कुछ नहीं होता है. ये अब तो अभी बहुत नया है, अभी सीख रहे हैं. तो मैं यही कहना चाहूँगा, आज का थीम था कि लोकल रिमिक्स. तो एक्सपेक्ट कर रहा था कि आपका गाना में लोकल पार्ट थोड़ा ज़्यादा होगा, बट वही आपसे थोड़ा कंप्लेन है, बट बाकी सब बहुत अच्छा था. थैंक यू. थैंक यू सर. थैंक यू जजेस. दानिश, बहुत सारे पॉजिटिव कमेंट्स, बहुत सारे कमियाँ आपको बताई है, उन पे काम कीजिएगा. एंड वी विश टू सी यू इन द नेक्स्ट राउंड. थैंक यू सो मच दानिश. चलिए दोस्तों, अब शो को बढ़ाते हैं आगे. और AGT के सीजन 5 में अब वक्त है बुलाने का एक धमाकेदार क्रू को. जी हाँ, अब हम चलते हैं डांस की ओर. और एक ऐसा क्रू जो सोशल मीडिया में काफी एक्टिव है और इनके वीडियोस बिल्कुल वायरल है. लेडीज एंड जेंटलमैन, प्लीज वेलकम आवर नेक्स्ट पार्टिसिपेंट्स. दिस वुड बी तानी दाटर्स क्रू. Okay, I did not get there.
Ladies and gentlemen, का जोरदार तालियां हो जाए तानी डॉलर स्क्रू के लिए। तो चलिए सुनते हैं जजेस सी के टीडीसी के बारे में उनका क्या कहना है। मुनाम विल स्टार्ट फ्रॉम यू। हेलो टीडीसी, जैसे मेरे ऑडियंस कह रहे हैं आग लगा दिया, आग लगा दिया, आग लगा दिया। टीडीसी, आप जैसे हर बार कहते हैं, आप जब भी स्टेज पर आते हैं, वी आर लाइक दे आर गोना डू समथिंग ग्रेट। एंड द बेस्ट पार्ट इज दैट कि आप हमारे एक्सपेक्टेशन को भी फाड़ देते हो। यू नो यू डू गुड एवरी टाइम। अमेजिंग इज योर टीम वर्क, अमेजिंग इज योर कॉन्फिडेंस। आपका जो आप सभी का यू नो एक से बढ़कर एक है, आप सभी एक से बढ़कर एक है, इसीलिए आपका जो टीम वर्क है अमेजिंग है। एंड आप सभी का जो एनर्जी लेवल है ना, दिस इज सो इन्फेक्शियस। जैसे वायरल बीमार एक इंसान से एक इंसान फैलता है ना, आपका जो वहाँ एनर्जी लगता है, या हम जजेज यू नो वी स्टार्ट मूविंग लाइक दिस, यू आर अमेजिंग। इट्स अ ट्रीट टू वॉच यू परफॉर्म एवरी टाइम। तानी दोतर स्क्रू, यू आर अमेजिंग, वी लव टू सी यू टू द फाइनल्स। तानी दोतर्स, मैं आज जरा इमोशनल हो गया हूँ। इमोशनल इसलिए कि मेरा बस चले तो मैं आपको विनर बना दूं, क्योंकि और अब तक के जितने राउंड्स में से आज का परफॉर्मेंस मुझे बहुत अच्छा लगा। इस गाने को इस तरीके से इंटरप्रेट किया जा सकता है, ये सपने से भी बाहर की चीज़ है। और अपने ही ज़मीन के लोग अपने ही सिंगिंग टैलेंट से लेकर के आप डांसिंग टैलेंट को इंटरनेशनल लेवल पे ले जाने के आप में हुनर है। आपका पिछला वीडियो जब हमने स्क्रीन पे, ऑडियंस भी इसके साक्षी है, और अभी भी जब ये प्ले होगा ऐसा लगेगा कि ये कोई प्रोफेशनल कोई वीडियो है जो कहीं बॉम्बे में साउथ इंडिया में शूट हुआ हो। मैं बहुत बहुत इम्प्रेस्ड हूँ। मैं आपको अगले राउंड ही नहीं, मैं फिनाले में देखना चाहूँगा। तानी दोतर क्रू, एक्चुअली आपको बहुत फॉलो करता हूँ, सो आई एम ए बिग फैन। सो यही कहना चाहूँगा कि आपका प्रेजेंटेशन से कोरियोग्राफी से लेके टैलेंट तक सब में 10+ है। सो अब लोग को देखने से ऐसा लगता है कि 7 डिफरेंट सोल बट 1 बॉडी। सो यही बोलेगा कि आपका जो ड्रेसिंग है पूरा इसमें पता चल रहा है आप लोग कितना मेहनत किया है, कितना 24/7 में आप कितना दिन पूरा मेहनत करके जो ये आज लाया है हम लोग का बीच में, उसके लिए हैट्स ऑफ। थैंक यू टीडीसी, आपके लिए तो सब ऑडियंस चिल्ला रहा था। एक और बार हो जाए टीडीसी के लिए। आप एजीटी के स्टार परफॉर्मर्स हो एक्चुअली, क्योंकि सब लोग आपके लिए रुकते हैं कि टीडीसी कब आएगा, उनका धासु वाला परफॉर्मेंस कब देखने को मिलेगा। आई मीन टू बी ऑनेस्ट, जितना भी पार्टिसिपेंट्स है उन लोगों का कभी अच्छा होता है कभी खराब होता है, लेकिन टीडीसी इज कंसिस्टेंट इन एवरी राउंड। हर बार अच्छा करता है, हर बार। जो कि लाइक आप जो कंटेंडरशिप है विनर का, आपको हिलाना मुश्किल है, सारे पार्टिसिपेंट्स के लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा। लाइक इस म्यूज़िक को भी जिस तरह से रिमिक्स किया गया, लाइक चोरुन का जो गाना है जा जिंजा, डिफरेंट टाइप का म्यूज़िक है, लेकिन जो आपने रिमिक्स किया और उस पर जो आपने रिदम डाला और डांस किया, लाइक आई वॉज जस्ट लाइक डिस्ने का कोई एक मूवी देख रहे, सीन देख रहे, और उसमें आप लोग उस सीन का कैरेक्टर्स हो, इतना सिंक्रोनाइज्ड, बहुत अच्छा लगा। ऑल द वेरी बेस्ट टीडीसी। जब आप लोग परफॉर्म करने के लिए स्टेज में आता है तो आप लोग सीधा सीधे ऐलान कर देता है कि जो एजीटी का टाइटल है वो हम लोग के लिए है, बाकी आप लोग सेकेंड प्लेस के लिए लड़ो। और जब भी कोई हमको एजीटी के बारे में पूछता है तो हम वो लोग को यही बोलते हैं कि तानी डटर्स क्रू का परफॉर्मेंस देखो एक बार। और आप लोगों को पहले भी बोला था मेरा पर्सनल फेवरेट है, तो आप लोग जब स्टेज में आते हैं हमको लगता है कि मेरा क्रू है और मेरा क्रू परफॉर्म कर रहा है यहाँ पे। आप लोग जब अच्छा परफॉर्म करता है तो हम लोगों को भी बहुत खुशी होता है, और हम चाहेगा आप लोग नेशनल लेवल तक भी ट्राई करो, और जैसे कि इंडियाज़ गॉट टैलेंट वो सब में भी जाओ, और ये जो आज का एक्ट है इसको भी आप अगर परफॉर्म करेगा नो डाउट आप लोग श्योर आगे जाएगा। तो आज का जो परफॉर्मेंस है वो अभी तक का
ये सीजन का एजीटी का सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस थैंक्स एवरीवन फॉर द वेरी पॉजिटिव रिएक्शंस ऑफ योर्स एक्चुअली जो हिंदी में बोलेगा कंफर्टेबल है एक्चुअली जो हम लोग का ये जो इस बार का जो फॉर्म था डांस का इसमें सिर्फ हम लोग जितना 7 आदमी है उसका हाथ नहीं है वो लाइक बाहर से बहुत हेल्प मिला हम लोग को लाइक जो ये पूरा ड्रेसेस है हम लोग का ये जो ये हम लोग पेमा है उसका दीदी और मम्मी पूरा एक एक सूता को ऐसे हाथ से पूरा नीट किया है थैंक यू और जो हमारा जो ये बेम्बूज है उसको वन ऑफ द यहाँ का नॉन आर्टिस्ट शशि राय वो हम लोग को डेकोरेट कर दिया है उसको उसके लिए भी और स्पेशली जो हम लोग का इस बार का कोरियो था वो हम लोग वो भी एक बहुत वेल नोन आर्टिस्ट से हम लोग किया है और उसका नाम है नांगकु चिंते सर एक्चुअली हम एक रिक्वेस्ट करना चाहते हैं कि नांगकु दी प्लीज़ आके जो हम लोग इस बार जो फॉर्म किए उसका बारे सर थोड़ा सा आप लोग भी सुन लीजिए लाइक हम चाहते हैं बताओ जाके तो श्योर नांगकु दी प्लीज़ Hi everyone. So it's me, Nangku Chinte. मैं मिसिंग ट्राइब से बिलोंग करती हूँ ठीक है सो एफ्रो के बारे में मतलब मैं तो बहुत पहले से कर रही हूँ पर यहाँ पर किसी को प्रॉपरली करते हुए मैंने देखा नहीं है तो मेरा उतना प्लेटफॉर्म अरुणाचल पर नहीं था जितना बाहर पर तो अगर मैं यहाँ पर करती भी तो मैं किसी को सिखा नहीं पाती एक एक करके सो इन लोगों का एक चांस था जो सबके सामने में एक बार में दिखाया जाए सो मैंने डिसाइड किया कि लोकल और एफ्रो मिक्स करके कुछ अगर स्टेज पे दिखाया जाए तो बहुत मतलब एक चांस हो जाएगा जो नए नए लोग हैं वो लोग सीख पाए कि एफ्रो क्या है तो इसलिए मैंने सोचा कि इन लोग के थ्रू मैं ये रिप्रेजेंट कर सकती हूँ सो मैंने ये रिप्रेजेंट किया बहुत अच्छा किया बहुत अच्छा किया बहुत अच्छा से ब्लेंड हुआ और लाइक वी आर सरप्राइज कि इसके पीछे आपका हाथ है लाइक सब लोग आपसे आई थिंक बहुत सारा लोग आपको टेक्स्ट करेगा होगा अभी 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 कौन बोल रहा था दीदी अभी हाँ फिर वही आदमी बोल रहा था कि ये दीदी नहीं है और तो, और एक बात सिर्फ कोरियो करने से वो इनफ नहीं है जिसको मैं सिखा रही हूँ उसका भी बहुत बड़ा हाथ सही सही जितना सही. उन लोगों ने प्रैक्टिस किया है सही. तो हम दोनों मिल गए और ये प्रस्तुत हो गया सबके सामने ये एक टीम वर्क था और बहुत अच्छा काम किया सब लोगों ने थैंक यू इससे पहले कि हम अपने अगले एक्ट की ओर बढ़े हम चाहते हैं कि हमारे बीच कुछ मेहमान आए हैं उन्हें हम फेलिसिटेट करें ऑन बिहाफ ऑफ द टीम एजीटी मे आई हैव द प्लेजर टू कॉल अपॉन मिस्टर तानिया बुत मिस्टर मिंजुम पादू एंड मिस्टर कुंतिक पॉल खुशिया ऑन द स्टेज प्लीज लेडीज एंड जेंटलमैन मिस्टर तानिया बुत इज द चेयरमैन ऑफ मिस्टर अरुणाचल मिस्टर मिंजुम पादू इज द विनर ऑफ मिस्टर अरुणाचल 2021 ही इज द करंट रीनिंग मिस्टर अरुणाचल एंड आई वुड लाइक टू वेलकम द थ्री ऑफ देम टू ऑन द स्टेज प्लीज And on behalf of the team AGT, हमारी टीम की ओर से सर गुमजुम हैदर इंफॉर्मेशन कमिश्नर APIC, गवर्नमेंट ऑफ अरुणाचल प्रदेश जो कि हमारे इस पूरे इवेंट के मेंटर भी हैं वो उनको फैसिलिटेट कर रहे हैं हमारी ओर से गोट टैलेंट जो मेहनत किया वो अपना तरीका से आया कोई हम लोग को कोई सोचता है कि पॉलिटिकल बैकग्राउंड या सब करके कुछ होते हैं ऐसा कुछ नहीं है हम लोग ने मेहनत किया है हमने मेहनत किया है आइडल ने मेहनत किया है गोट टैलेंट ने मेहनत किया है मिस ऑनर ने मेहनत किया इसी वजह से आज हम लोग एक गवर्नमेंट कैलेंडर इवेंट में आया है तो आप लोग कभी नहीं वो सोचना चाहिए कि ये हम लोग कर नहीं सकते मेरा पास कुछ नहीं था मेरे रूथ लेवल से मैंने नीमा को ये स्टेज बनाते हुए देखा मैंने नीमा चेयरमैन कहा है पूछने गया तो देखा तो मार्तुल लेके कूद कर रहा था शुरुआत में तो ऐसा करके मेहनत करके आया ये सब तो सब लोग मेहनत कर रहे हैं तो आप लोग कभी नहीं सोचना चाहिए कि मेहनत का पल नहीं मिलता है हमेशा मेहनत का पल मिलता है आज हमको पहचान है मिस्टर ऑनर का चेयरमैन मैंने मेहनत किया है इसलिए मैं हर कोई से कहता हूँ कि आप लोग मेहनत करें कहीं ना कहीं रास्ता मिल जाएगा थैंक यू